अबे तू है कौन तू? खेलेगा फ्री फायर। हट बे। कौन है बे तू? बैगन। भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई, ये कहाँ फंस गया भाई मैं। टेक्नोलॉजी। हाय हाय, इतना सुकून। राजा जी अपनी शक्तियों का पूरा इस्तेमाल कर रहे हो। एक बार धोखा खा चुका हूँ, दोबारा नहीं खाऊंगा। पहचाना मुझे? 10 वाला बिस्कुट का पैकेट कितने का है जी? हट बे। कौन है बे तू? मैं बाबा टिल्लू। इधर को देख के बात कर भाई, जब 10 वाला है तो 10 वाला ही है। तो भाई पूछना तो